दोस्तों इस बॉक्स में ट्रांसफॉर्मर गन है। इसका अनबॉक्सिंग करने वाला है। इसके बॉक्स में एक गन मिलता है। गन में पहले नहीं, पहले आपको इस तरीके के ट्रक के शेप में रहने वाला है। देन आपको कुछ बुलेट मिल जाता है। गन में कन्वर्ट करने के लिए आपको पहले इसके अंदर हाथ इस तरीके से डालना है, हल्का सा रोटेट करना है, तो ये गन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। ये देखने में काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगता है। इसमें जो बुलेट है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। इसके अंदर आपको डालना है, देन आप चला सकते हैं। इससे किसी को चोट नहीं लगता है। ये गन बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहने वाला है और इस गन के साथ बच्चे काफ़ी ज़्यादा फन करने वाले हैं।